किसी भी बच्चे को अगर बार बार सर्दी या खांसी होती है तो नज़रअंदाज न करें। ये दिल में छेद होने के पहले संकेत हो सकते हैं। मैं हूं डॉक्टर धीरज शांजल्य। आपके बच्चे की उम्र 2 साल है, 5 साल है, 10 साल है। जरा सा भी मौसम बदला, उसे महीने में 3 बार 4 बार सर्दी होने लगती है। ये दिल में छेद होने के पहले संकेत हो सकते हैं। एक बार उन्हें डॉक्टर से मिल करके हार्ट का इकोकार्डियोग्राफी अवश्य कर लें। अगर हमें पता चल जाता है कि बच्चे के दिल में छेद है तो उनका इलाज और उनका पूरा जीवन सुरक्षित करना संभव है।